अरविंद केजरीवाल यांना जामीन मिळाल्याचा आनंद व्यक्त करीत आम आदमी पक्षाने केला धिंगरा चौकात जल्लोष दिल्ली मध्य धोरण गैरव्यवहार प्रकरणात अरविंद केजरीवाल यांना एकवीस मे रोजी कडून अटक करण्यात आली होती ईडीकडून अटकेच्या कारवाई आधी अरविंद केजरीवाल यांना तब्बल नऊ वेळा समन्स बजावण्यात आले होते त्यानंतर अरविंद केजरीवाल यांना कडून अटक झाली होती त्यानंतर काही दिवसांनी ईडीच्या अटकेत अरविंद केजरीवाल यांना न्यायालयाने के जामीन मंजूर केला होता त्यानंतर सीबीआयने त्यांना सव्वीस जून केली होती त्यामुळे केजरीवाल यांच्या अडचणीत वाढ झाली होती मात्र सीबीआयच्या अटकेच्या विरोधात आणि जामीन मिळण्याबाबत केजरीवाल यांनी सर्वोच्च न्यायालयात याचिका दाखल केली होती अखेर या याचिकेवरील सुनावणीनंतर अरविंद केजरीवाल यांना सर्वोच्च न्यायालयाने जामीन मंजूर केला त्या आनंदात तेरा सप्टेंबर रोजी सायंकाळी सहा वाजता धिंगरा चौकात आम आदमी पार्टीचे शहराध्यक्ष हाजी मसूद अहमद व कैलास प्रांजळे यांच्या नेतृत्वात ढोल ताशांच्या गजरात व फटाक्यांच्या आतिषबाजीत व वाटप करत जल्लोष करण्यात आला सबसे परेशान हो सकता है पराजित भी हो सकता है आज इंसाफ की जीत हुई है आज, आज के जीत वाले एक ईमानदार व्यक्ति की जीत हुई है मैं सुप्रीम कोर्ट का धन्यवाद व्यक्त करता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी के प्रेशराइज के बावजूद ईडी और सीबीआई तो तो के जरिए जो केजरीवाल को झूठे केस में हटाया हुआ है उसके लिए जो आज सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें जमानत दी है हम तमाम आम आदमी पार्टी के पांच अधिकारी कार्यकर्ता तय दिल से सुप्रीम कोर्ट का धन्यवाद व्यक्त करते हैं और सुप्रीम कोर्ट ने करके कर दिखाया है कि इंसाफ अभी जिंदा है जब तक भारत में इंसाफ जिंदा है संविधान जिंदा है तो सभी ईमानदार लोग जो भारत को अच्छे भारत बनाने के निर्माण के लिए लगे हुए हैं उनकी जो है मुझे जाग उठी है और वो हारेगी नहीं है मैं तमाम सुप्रीम कोर्ट ने आज जो है हमने यहाँ पर इस जगह पे आदरणीय केजरीवाल को जो जमानत सुप्रीम कोर्ट में दी है सुप्रीम कोर्ट में को धन्यवाद तो करते हुए अरविंद केजरीवाल की जो अरविंद केजरीवाल के लिए हमने यहाँ पर जश्न मनाया है यहाँ पर लड्डू बांटे हैं ढोल ताशे हमने यहाँ पर उत्साह मनाया है तमाम लोग जो यहाँ के चलने रस्ते चलने वालों ने भी तो खुशी का इजहार किया हुआ है और हमने वहाँ पर उनको लड्डू वितरण करके अपने खुशी का इजहार किया है